ये देखो भाई, सुबह सुबह तेज बारिश हो रही है। तेज बारिश में ड्यूटी जाना पड़ रहा है। बादल ही बादल कितनी तेज बारिश हो रही है देखो भाई, इजराइल में। तो भाई मैं अभी देख लो, सुबह का टाइम है इजराइल में लगभग 6:30, इंडिया में लगा लो 10 बजे होंगे भाई। तो यहाँ कोहरा देखो भाई, मेरा वो कोहरा ही कोहरा देखो, मेरे पीछे देख रहे हो ना भाई, कोहरा है जैसे हमारे दिल्ली में, ये भारत में पड़ता सेम ऐसे ही कोहरा पड़ा हुआ है, कुछ दिख नहीं रहा। ठंड भी बहुत है। वैसे भी यहाँ बारिश का मौसम चला हुआ भाई, अभी बारिश भी आ रही है बीच बीच में। ये देखो भाई, ये देखो भाई, इधर से आया मैं अब जा रहा हूँ मेरी छुट्टी। और आज पूरे दिन बारिश हुई है, देखो अभी फिर बारिश आने वाली है, देख लो भाई। इधर इधर देखो सब बादल कैसे, सूरज छिपा हुआ है। ये देखो भाई, कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग है इजराइल शहर में।